हेलो फ्रेंड, मैं आज आप लोग को दिखाने जा रहा हूँ एसी का आउटडोर कैसे रिमूव करता है वो बारे में आप लोग का बताने जा रहा हूँ। फिलहाल मैं आपको दिखा रहा हूँ अभी एसी का आउटडोर का जो छोटा वाला पाइप होता है तो उसको मैं कैप खोल लिया। अभी मोटा वाला भी कैप खोल लेते हैं क्योंकि हम लोग दोनों एलेंक 4 नंबर एलेंकी से बंद करना है। ठीक है, छोटा वाला एलेंकी जो 4 नंबर एलेंकी है उसको लगा के बंद करना है। तो हम लोग छोटा वाला पाइप को तो कैप दोनों छोटा वाला बड़ा वाला कैप खोल लिया। तो अभी मैं क्या कर रहा हूँ, एसी स्टार्ट करके छोटा वाला पाइप को मैं क्लॉकवाइज बंद कर रहा हूँ। अभी मैंने उसको क्लॉकवाइज घुमा रहा हूँ। तो क्लॉकवाइज घुमाने के बाद आप लोग बंद करने के बाद छोटा वाला, तो आप लोग को क्या करना है, एसी लगभग 20 सेकंड तक चलना देना चाहिए। चले एसी 20 सेकंड तक। 20 सेकंड के बाद जब ठंडा हवा निकालने का स्टार्ट हो जाए तभी आप लोग मोटा वाला पाइप को बंद कर दीजिए। नहीं तो ज़्यादा लेट हो जाएगा, ज़्यादा ठंडा हवा आ जाएगा तो बाहर का जो इंडोर है, इंडोर का फैन से, तो अभी आप लोग को किया हुआ गैस का जो टैंक है ना वो फाटने का चांसेस रहता है। तो उसी हिसाब से आपको 20 सेकंड वेट कीजिए, ठंडा हवा आ जाएगा तो अभी आप लोग तुरंत उसको बंद कर दीजिए। उसको बंद करने के बाद आप लोग इंडोर भी स्विच बंद कर दीजिए। ठीक है ना। इंडोर बंद हो जाएगा तो अभी आप लोग क्या करना है, जो एसी का जो इंडोर से जो केबल आया है आउटडोर में, तो उसको आप लोग क्या करना है, एक एक करके रिमूव करना है। मैं आप लोग को दिखाना जा रहा हूँ इंडोर का जो केबल है उसको। देखिए, एक एक करके मैं अभी रिमूव करूँगा उसको। तो हमेशा याद रखना है, एसी का सप्लाई बंद करके ही आप लोग ये काम करिए, नहीं तो कोई पे लग जाएगा तो आप लोग शॉर्ट भी खा सकते हैं उसमें। तो मैं एक एक करके एसी का जो सप्लाई है उसको मैं रिमूव कर रहा हूँ। अभी मैं न्यूट्रल वाला कर रहा हूँ, एक एक करके किया है। दो वेयर खोल दिया फिलहाल, और अभी और एक वेयर है। अभी मैं क्या कर रहा हूँ, ग्रीन जो होता है ना उसका आर्थिन रहता है, तो आर्थिन को बॉडी में लगा रहता है तो उसको भी रिमूव कर लेता हूँ। तो अभी तो रिमूव हो गया। तो अभी मैं क्या करूँगा, जो छोटा वाला पाइप है तो उसको आउटडोर से डिस्कनेक्ट करूँगा। एक उसको पाना लेके 16-17 पाना में आप लोग को हो जाएगा। तो 16-17 पाना लेके मैं उसको रिमूव करूँगा। एक बार मैं फिर क्रॉस चेक कर लेता हूँ इसका एलेंक की जो ये है उसको अच्छी से टाइट हुआ कि नहीं। तो उसको मैं देख लिया एक एक करके, तो अभी तो ठीक है, तो कोई लीकेज विकेज नहीं है। तो मैं 16-17 पाना लेकर छोटा वाला मैंने खोलने का कोशिश कर रहा हूँ। छोटा वाला जो पाइप रहता है तो मैं खोल दिया। अभी मैं बड़ा वाला पाइप को खोलने का कोशिश करूँगा। बड़ा वाला और छोटा वाला दोनों पाइप हम लोग क्या करता है, जब भी लगाता है उसको टेफ्लॉन से लगाता है अच्छी से टाइट करके, क्योंकि गैस ना लीक हो। तो इसी वजह से हम लोग उसको लगा के भी जब लगाते हैं तो अभी सूप दे के उसको सेक भी करता है। जो पानी और शैम्पू से सूप बना के उसको सेक करता है। तो चेक करने के बाद ही हम लोग लगाते हैं ताकि गैस लीक ना हो। गैस लीक होने से जल्दी गैस ख़त्म हो जाएगा तो फिर हम लोग रिफिलिंग करना पड़ेगा, तो इसलिए थोड़ा टाइट रहता है। तो उसको वो भी देखना है, क्योंकि ज़्यादा प्रेशर देने से पाइप भी फाट सकता है आपको, क्योंकि उसके कॉपर का पाइप रहता है, इतना हार्ड पाइप नहीं रहता है। तो मैंने खोल दिया मोटा वाला भी। तो आप लोग को देखना है एसी का जो स्टैंड रहता है, स्टैंड तो अच्छा है कि नहीं वो भी देखना है। अच्छा है तो उसमें एसी का स्टैंड लगा रहता है एंकर फास्टनर से, तो एंकर फास्टनर का एक एक करके खोल देना चाहिए। तो उसमें 12-13 रेंज होने से आप लोग खोल सकेंगे उसको। तो एक एक करके स्टैंड हम लोग खोल रहे हैं अभी। तो हम लोग जो कॉपर एसी का आउटडोर डिस्टेंस ज़्यादा रहता है तो हम लोग क्या करते हैं, कॉपर का उसमें एक्सटेंशन लगाता है, क्योंकि ज़्यादा लंबा डिस्टेंस है तो उसको एक एक करके रिमूव करता है, क्योंकि जो इंडोर है इंडोर खोलने का कोई दिक्कत नहीं है। तो इसी वजह से हम लोग खोल रहे हैं। तो आप लोग को शायद ये जानकारी सुनकर अच्छा लगा। मेरा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक एंड शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कीजिए। थैंक यू।